चांदनी रात, जादुई बेकरी, चमकते जार, प्राचीन पुस्तक। झिलमिलाता आग गूंज रहा है, ओवन रहस्यमय रोशनी से जल। नकाबपोश यात्री दस्तक दे रहा है। लबादा भीगा, सुनहरी आंखें चमक रही। थियो घबराया, ग्रैंडमा पॉज दरवाजा खोलती। पुराना स्क्रॉल खुलता है, जादुई स्याही झिलमिलाती है। थियो अचंभित, रहस्यमय सामग्री इकट्ठी होती। थियो जल्दी से मिश्रण तैयार करता है। घड़ी तेजी से चल रही। ग्रैंडमा पॉज मंत्र पढ़ती हैं, बाहर भोर की आहट। पेस्ट्री सुनहरी चमकती है। यात्री खाता है, आंखों में आश्चर्य। बेकरी ठहर जाती है, जादू लौट आया।